बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सजाद और आप देख रहे हैं मलिक सजाद रिजवी यूट्यूब चैनल। दाता दरबार पर मौजूद हूँ। मज़ार शरीफ में कंस्ट्रक्शन हो रही है मेरे सामने, उसकी डिटेल शेयर करनी है। लेकिन जाते हुए छोटी सी गुजारिश है, जब आपने मज़ार शरीफ के अंदर एंटर होना है, यहाँ पे टैप्स लगनी है, वज़ू फरमाएँ, फिर आप अल्लाह के वली की दर पर हाज़िरी के लिए तशरीफ़ ले जाएँ। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 नवंबर 2024 से दाता साहब की बारगाह में इस्लामी अक़ीदत पेश करने के लिए आपको लेके जा रहा हूँ और कंस्ट्रक्शन की डिटेल्स देखनी है। मज़ार शरीफ के डिज़ाइन को तब्दील किया जा रहा है और डिज़ाइन न्यू क्या होगा, किस तरह का होगा, कहाँ तक बनेगा, सारा इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा मैं। जब आप मज़ार शरीफ में एंटर होते हैं तो वहाँ से आप आएंगे लाइन वाइज, तो सामने ही आगे बॉक्सेस बने हैं। यहाँ पे आपने अपनी चप्पल रखवानी है, 10 रुपये आपने देने हैं, इससे ज़्यादा पैसे इनको नहीं देने हैं। वज़ू फरमाएँ, वज़ू फरमाने के बाद फिर मज़ार शरीफ की तरफ तशरीफ़ ले जाएं। आप इस सहन के डिज़ाइन को अपने माइंड में रखिए और 3D डिज़ाइन भी आपसे शेयर करूँगा और इसको भी आप देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि अभी का जो डिज़ाइन है वो इस तरह है और जब इसको तब्दील कर दिया जाएगा या 3D डिज़ाइन के मुताबिक इसका डिज़ाइन किस तरह का हो जाएगा वो भी आपसे शेयर करूँगा। आपने कंपैरिजन करना है। सामने मस्जिद के 2 मीनार नज़र आ रहे हैं, ऊंचे ऊंचे बुलंदो बाला। ये बहुत खूबसूरत मस्जिद है, बहुत खूबसूरत मीनार हैं, इसका डिज़ाइन भी बहुत यूनिक है। और दोनों मीनारों के सेंटर में गुंबद ग्रीन कलर का, जहाँ पे अल्लाह के ये वली दाता अली हजवेरी आराम फरमा रहे हैं। तकरीबन 17.5 यानी कि 17.5 कनाल का एरिया जो रीडिज़ाइन किया जा रहा है। इस गुंबद के ऊपर भी छत आ जाएगी, बरामदा बन जाएगा और ये मुकम्मल कवर हो जाएगा। ये मशीन यहाँ पे खड़ी है, अभी इस टाइम काम नहीं। और मैं देख रहा हूँ कि जब से उर्स हुआ है ना, उर्स के बाद काम की स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है। अच्छा, मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आपने अगर अभी तक अपना ये चैनल मलिक सजाद रिजवी सब्सक्राइब नहीं किया है, बराह करम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। ये कवर किया है ना, और ये बहुत सेंसिटिव हिस्सा है ये वाला श्राइन वाला, जिसको अभी ये कवर कर दिया गया है। यहाँ से हम अंदर देख भी नहीं सकते हैं क्योंकि गुंबद साथ है, कबर भी यही है दाता साहब की, इसलिए। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी नॉलेज इसके बारे में कर देता चलूँ। दाता साहब सामने लोग सलाम पेश कर रहे हैं। ये 2 कब्रें आप यहाँ पे देख रहे हैं, एक है हज़रत शेख लुत्फ़ी और हज़रत शेख हिंदी। हज़रत शेख हिंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये वही जोगी का आपने किस्सा सुना होगा जब दाता साहब यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे और रावी किनारे बैठ के आप तो जो दूध जाया करता था तो इन्हीं जोगी के पास लेके जाते थे। जादूगर थे एक्चुअली। तो दाता साहब की करामत बड़ा मशहूर वाक़या आपने सुना होगा। तो ये कब्र एक्चुअली उसी जादूगर की है जो बाद में दाता की बारगाह में रह के तायब हुए और हमेशा के लिए अपने आप को वक्फ़ कर दिया। और ये भी कहा जाता है कि आपका नमाज जनाजा हज़रत शेख हिंदी ने ही पढ़ाया था। अच्छा, पहले इस्लाम अर्ज़ करते हैं, फिर उसके बाद हम जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला दाता हुज़ूर की दर्जात को बहुत ज़्यादा बुलंद फरमाए और हमें भी कल क़यामत को इन औलिया का साया अल्लाह नसीब फरमाए। दुनिया में भी और आखिरत में भी खुदा औलिया की मोहब्बत से महरूम न रखे हमें, आमीन। मैं यहाँ से वापस जाना चाहूँगा, यानी कि इस तरफ से आगे आपको लेके चलता हूँ। आगे ज़ायरीन को भी डिस्टर्ब नहीं करना है ना। सामने वाइट कलर का गुंबद आपको जो नज़र आ रहा है, ये हुजरा इत्तिकाफ़ हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। दाता की बारगाह में इत्तिकाफ़ किया, इक्तिसाब फ़ैज़ हासिल किया और हिंदुस्तान में फिर अपने फ़ैज़ की शम्मा को रोशन किया। आपका मज़ार शरीफ यानी कि हुजरा इत्तिकाफ़ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का है ना, तो आपका मज़ार शरीफ हिंदुस्तान में है। ये बरामदा आप देख रहे हैं,
तो यहाँ पे दाता साहब की सामने कब्र मुबारक है, इसके बिल्कुल कदमैन शिफान की तरफ ये सोने का दरवाज़ा है, गोल्ड गेट। इसके अंदर सोने का दरवाज़ा लगा हुआ है, लेकिन अभी फ़िलहाल इसको बंद किया हुआ है। कंस्ट्रक्शन का एक बहुत अहम हिस्सा ये बरामदा है। जब ये मुकम्मल तैयार होगा तो इसकी लुक इंशाल्लाह टोटली तब्दील होगी। ये पिलर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, अभी छोटे छोटे पिलर्स बने हैं। इन पिलर्स को अभी रीबिल्ड किया जाएगा, इसको ऊपर तक लेके जाया जाएगा, फिर ऊपर छत डाल दी जाएगी। अभी इस पे काम रुका हुआ है। वैसे चाहिए ये कि जल्द से जल्द इस काम को मुकम्मल कर लेना चाहिए। सामने मस्जिद है और ये ज़ायरीन की सहूलत के लिए फ्रंट डेस्क। ये डिज़ाइन है 3D डिज़ाइन। इसी डिज़ाइन के मुताबिक मज़ार शरीफ की कंस्ट्रक्शन की जा रही है और आप देखेंगे आने वाले सालों में कि ये डिज़ाइन मुकम्मल तब्दील होके इस तरह आपके सामने होगा इंशाअल्लाह ताला। मुझे उम्मीद है कि 25 जब स्टार्ट होगा तो आगाज़ में ही इस काम को मुकम्मल किया जाएगा। ये श्राइन है एक्चुअली, यहाँ पे ही दाता हजूर आराम फरमा रहे हैं। ये वो वाला पार्ट है और यहाँ से अगर आपको मैं दिखा सकूँ, मज़ार शरीफ का सहन, और तो इसी तर्ज पर ये देखें आप, इसके ऊपर छत है बाकायदा, गुंबद, और ऊपर छत डाली हुई है। मस्जिद के सामने वसी सहन है और जब आप एक स्टेप नीचे आते हैं तो सामने ही श्राइन आपको नज़र आता है। तो यहाँ से भी मज़ार शरीफ को कवर किया गया है। अंदर का व्यू मैं नहीं दिखा सकता आपको क्योंकि फुली कवर्ड है इस सारा। गुजारिश यही करूँगा मैं हुकूमत से और जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं यहाँ पे जो काम करने वाले हैं उनसे भी, जो फंडिंग कर रहे हैं इसको, औकाफ से भी यही गुजारिश करूँगा कि इस प्रोजेक्ट को डिले ना करें। जितनी जल्दी हो सकता है इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करें। मैं और आप सब यकीनन हम इसको जल्द अज जल्द एक नया डिज़ाइन बनता हुआ देखना चाहते हैं और गुजारिश है कि जल्द अज जल्द इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करें ताकि ज़ायरीन एक नए डिज़ाइन को देख के महसूस हो सके। ज़ायरीन आते हैं, पानी नोश फरमाते हैं। यहाँ पे सामने पानी का इंतज़ाम भी किया गया है। यह असूल बरकत के लिए दाता के सराहाने में ये पानी लगाया गया है। और जब आप आएँ यहाँ पे कोशिश करें अल्लाह के वली के दर से कुछ ना कुछ लेके जाएं। दुआएं तो मिलती ही मिलती हैं, फ़्यूज़ व बरक़ात तो मिलती ही मिलती हैं, लेकिन पानी भी नोश फरमाएँ, अल्लाह ताला शिफ़ा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। मैं आपको अंदर से ज़ियारत करवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह। दाता साहब की कब्र मुबारक है।
हम आहिस्ता आहिस्ता बाहर की जानिब जा रहे हैं। आपने वो डिज़ाइन देखा, 3D डिज़ाइन जो मैंने आपसे शेयर किया, उसके मुताबिक ये सेहन भी तब्दील हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे बैंक है और ये मेरा ख़्याल है पाकिस्तान का शायद वाहिद ऐसा मज़ार है जिसमें अपना द बैंक ऑफ पंजाब गवर्नमेंट का बैंक मौजूद है। और इस बैंक के अंदर जो भी इनकम यहाँ से आती है और वो इसी बैंक में जमा होती है। जो यहाँ पे जितने भी गल्ले लगे हुए हैं उनकी सारी इनकम इसी बैंक ऑफ पंजाब में जमा की जाती है। तो माय डियर फैमिली, उम्मीद करता हूँ कि आज का ये व्लॉग मज़ार शरीफ पर हाज़री आपको पसंद आया होगा। आपसे गुजारिश है अपनी कीमती आरा से आगाह लाजमी कीजिएगा। इसी के साथ अपने दोस्त, अपने होस्ट, अपने भाई बेटे मोहम्मद सजाद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह रसूल ने कहबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।